गणपतये नमः। श्री गुरुदेव दत्त। नमस्कार मित्रों, प्रॉफिट 666 चैनल में आपका स्वागत है। कैसे हो आप? आशा करती हूँ कि आप ज़रूर कुशल मंगल होंगे। मित्रों, आज इस वीडियो में मैं आपको सूखी खांसी यानी कि ड्राई कफ दूर करने के एक दो शब्दों के अत्यंत सरल रोगनाशक मंत्र के बारे में बताने जा रही हूँ। अगर आपको यह वीडियो पसंद आ जाएगा तो कृपया सब्सक्राइब करना मत भूलिए और तुरंत नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करें। अगर आप सूखी खांसी से परेशान हो और खांसी रुकने का नाम नहीं ले रही है तो आप इस मंत्र का मासिक या वार्षिक लगातार जाप कर सकते हो। ऐसा करने से आपको आराम मिलेगा और खांसी जल्द ही बंद हो जाएगी। यह एक जैन तंत्र में वर्णित रोगनाशक मंत्र है जो तुरंत असर दिखाता है और इस मंत्र का जाप करने के लिए किसी भी प्रकार की पूजा विधि करने की आवश्यकता नहीं है। आपको केवल शांत चित्त से इस मंत्र को खांसी रुकने तक बोलते रहना है। इसके अलावा आपको दूसरा कुछ भी करने की आवश्यकता नहीं है। केवल मंत्र पर पूरी तरह एकाग्रित होकर उसे बोलते रहना है। शीघ्र ही आपको आराम मिलेगा। अब मैं आपको मंत्र सुनाने जा रही हूँ। कृपया ध्यान से सुनिए। मंत्र इस प्रकार से है। नमो संभिघ्न सोयाणम। मंत्र फिर से सुनिए। नमो संभिघ्न सोयाणम। हम आपको मंत्र शास्त्र में वर्णित सरल और आसान रोगनाशक उपायों की जानकारी लगातार देते आ रहे हैं। फिर भी एक चीज़ का ध्यान रखें कि मंत्रों का प्रयोग आपको अपनी दवाइयाँ और डॉक्टरी इलाज के साथ साथ करना है। अगर आपको यह चैनल पसंद आ गया हो तो कृपया सब्सक्राइब करना मत भूलिए। प्रभु सबका कल्याण करेंगे।